हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में बिहार गवर्नमेंट के इंग्लिश बुक को कक्षा 5 का इंग्लिश टू हिंदी में अनुवाद करना सीखेंगे। चलिए हम लोग लेट नहीं करते हुए इस कहानी को शुरू करते हैं। कहानी का नाम है द स्मेल ऑफ ब्रेड, रोटी की महक एंड द साउंड ऑफ मनी, पैसे की आवाज़। मुख्य बिंदु दिया, हैव यू एवर बीन टू ए शॉप सेलिंग बेकरी आइटम, क्या आप कभी बेकरी का सामान बेचने वाले दुकान पर गए हैं? हैव यू स्मेल्ड द डिलीशियस प्रोडक्ट्स देयर, क्या आप वहाँ स्वादिष्ट उत्पादकों को सूंघा है? हाउ डिड यू फील, आपको कैसा महसूस हुआ? देयर वाज वंस अ स्टिंगी बेकर, एक बार एक कंजूस बेकर था। बट ही बेक्ड डिलीशियस ब्रेड, लेकिन उन्होंने सेका स्वादिष्ट रोटी। देयर वाज अ पुअर मैन, एक गरीब आदमी था। ही विश्ड टू इंजॉय स्वीट स्मेलिंग ब्रेड, वह मीठी महक वाली रोटी का आनंद लेना चाहता था। बट ही डिड नॉट हैव एनी मनी, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे। सो ही वुड स्टैंड आउटसाइड द बेकरी एवरी डे, इसलिए वह प्रत्येक दिन बेकरी के बगल में खड़ा हो जाता। इंजॉय द नाइस स्मेल ऑफ बेकिंग ब्रेड, और आनंद लेता रोटी सेकने की अच्छी महक, नाइस मीन्स अच्छी महक की। द बेकर वाज वेरी एंग्री, बेकर बहुत क्रोधित हुआ। विथ द पुअर मैन, उस गरीब आदमी पर। ही फॉल्ट दैट एनीवन, उन्होंने महसूस किया हो। स्मेल्ट हिज डिलीशियस प्रोडक्ट, जो कोई भी मेरे स्वादिष्ट उत्पादकों को सूंघेगा। शुड पे फॉर द मनी, उसके लिए उसे पैसे भुगतान करना पड़ेगा। सो ही टुक द पुअर मैन टू कोर्ट, इसलिए उन्होंने ले गया गरीब आदमी को अदालत। द जज हैड टू बेकर्स कंप्लेन पेशेंसली, जज ने सुना बेकर का शिकायत ध्यानपूर्वक। देन ही आस्क्ड, उन्होंने पूछा द पुअर मैन, गरीब आदमी से, डू यू हैव एनी मनी, क्या तुम्हारे पास पैसे है? द पुअर मैन सर्च्ड हिज पॉकेट, सर्च मतलब ढूंढना खोजना, पॉकेट जेब। द पुअर मैन, गरीब आदमी ने खोजा हिज पॉकेट, अपने जेब में। एंड प्रेज्यूड, प्रस्तुत किया। टू स्मेल कॉइन, दो छोटे सिक्के। दिस इज ऑल द मनी आई हैव, यही मेरे पास पैसे है। ही सेड टू द जज, उन्होंने जज से कहा, गरीब आदमी ने कहा। द जज टुक द मनी फ्रॉम द पुअर मैन, जज ने टक मतलब लिया, द मनी फ्रॉम द पुअर मैन, उस गरीब आदमी से पैसे। द बेकर वाज डिलाइटेड, मतलब प्रसन्न होना, बेकर बहुत ही प्रसन्न था। ही स्मेल्ड, वह मुस्कुराया। एन लीजल हैंड आउट हिज हैंड टू टेक द मनी फ्रॉम द जज, उन्होंने जज से पैसे लेने के लिए उत्साह से हाथ बढ़ाया। बट द जज डिड नॉट गिव मनी, लेकिन जज ने, न्यायाधीश ने पैसे नहीं दिए। द बेकर, बेकर को। ही ओनली जिंगल मतलब बजाना, ही ओनली जिंगल्ड
द कॉइन टुगेदर, केवल उन्होंने सिक्के को बजाया। ही देन रिटर्न देम टू द पुअर मैन, और लौटा दिया उस गरीब आदमी को, सेइंग, यह कहते हुए, पनिशमेंट शुड फिट द क्राइम, दंड अपराध, क्राइम में अपराध, फिट में अनुसार होना चाहिए। द प्राइस फॉर द स्मेल ऑफ द ब्रेड, रोटी की महक की प्राइस शुड बी द साउंड ऑफ मनी, पैसे की आवाज़ होनी चाहिए। थैंक यू। आशा करते हो यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।